आसतु नजर पकाइबा आज दिन किसी गुरुत्वपूर्ण खबर उपरे। प्रथम रही हेडलाइंस। 14 आउ एक लघुचाप संभावना। आज कोरापुट रायगड़ा और गजपति रे बर्षिब। शहीद होगा पूर्वर घर को 49,000 टंका पठाई प्रवीण। नुआ घरे रहिबार स्वप्न रहीगला। सुना खणी रे भूस्खलन चलीगला 12 जीवन। आसतु नजर पकाइबा संपूर्ण खबर उपरे। सोमवार कोरापुट रायगड़ा और गजपति जिले में प्रबल वर्षा हेबो। अन्य जिलागुड़िक काँ भाँ किछि स्थान में स्वल्प वर्षा हेबो। सेहीपरि आसंता 9 रु 11 तारिख पर्यंत राज्य वर्षा उभान रहिबो बोली भारतीय पाणीपाग विभाग IMD पूर्वानुमान करिछि। तेबे 14 रे उत्तर बंगोपसागर लघुचाप होइपारे बोली कृषि पाणीपागविद डॉक्टर सुरेंद्रनाथ पशुपालक पूर्वानुमान करिसेंति। सोमवार भुवनेश्वर स्वल्परू मध्यम धरण वर्षा होइपारे। पुरी रे पाग मेघमुक्त रहिबो। उपर बेला हल्कारु स्वल्प वर्षा होइपारे। 8 और 9 तारिख में गजपति रायगड़ा आभ्यंतरीण गंजाम कंधमाल बरगड़ देवगढ़ सम्बलपुर झारसुगुड़ा और सुंदरगढ़ में स्वल्परू मध्यम धरण वर्षार संभावना रही बोली डॉक्टर पशुपालक आकलन करिसेंति। परवर्ती खबर। गत शनिवार जम्मू काश्मीर कुलग्राम रे होइथिबा गुली विनिमय 6 आतंकवादी निपात होइथिले। एही गुली विनिमय 2 जवान मध्य शहीद हो जाइछन्ति। 2 शहीद जवानक मध्य जड़े कमांडो शहीद होइथिबा बेले राष्ट्रीय राइफल प्रवीण जंजाल शहीद होइछन्ति। खूब कम वर्ष बयस प्रवीण माटी माँ पाई लड़ी शहीद हो जाइछन्ति। तेबे प्रवीण ऑपरेशन को जीवा पूर्वर घर लोकों सह कथा होइथिले। UPI रे पठाइथिबा 49,000 टंका परिवार सदस्य पाइछन्ति कि नाही फोन करी पचारिथिले। प्रवीण एक नुआ घर निर्माण करुथिबारु टंका दरकार थिला, जेउथिपाई प्रवीण UPI जरिया रे टंका पठाइथिले। घरे कथा हेबार 2 घंटा पर सेना यूनिट्रु कॉल आसीथिला। आउ प्रवीण सर्च ऑपरेशन रे बाहरी जाइथिले। आउ एही सर्च ऑपरेशन रे प्रवीण शहीद हो जाइछन्ति। परवर्ती खबर। अनेक दिन धरी प्रबल वर्षा हेतु इंडोनेशियार सुलावेसी द्वीप एक बड़ दुर्घटना घटिछि। एठारे प्रबल वर्षा हेतु एक बेआईन सुना खणी रे भूस्खलन घटिथिला। भूस्खलन जोगु अति कम 12 जनकर मृत्यु हो जाइछि। 18 जन निखोज अछन्ति। स्थानीय उद्धारकारी संस्था मुख्य हेरियंट कहिसंति गारंटल प्रदेशर एक भूस्खलन रे एक बेआईन खणी निकटरे रहुथिबा खणी मालिक एवं बासिंदांकर मृत्यु घटिछि। एही दुर्घटना रे माटी तले पोती होइथिबा 5 जन को सुरक्षित भावे उद्धार करा जाइछि बोली से सूचना दैछन्ति। तेबे उद्धारकारी दल सोमवार निखोज 18 जन को खोजुछन्ति।